हाँ हिंदी आता है। थोड़ा हिंदी में बोलो सर, इधर का लैंग्वेज नहीं समझ रहा हमको, कन्नड़ा। हाँ बोलिए। भैया हम लोग बाहर गाँव से सर, इधर काम किया शिवाजी नगर में, हमारा कॉन्ट्रैक्टर ने क्या सर हमको छोड़ के चले गया। तो आपने कहीं कंप्लेन किया है इसका? हाँ कंप्लेन किया है इसका? हाँ किया। कहाँ किया? वो उधर शिवाजी नगर में इधर किया। करो ना, ये यशवंतपुर पुलिस स्टेशन ये हेल्प करता है। इधर काम नहीं किया ना, उधर किया। करो मैं बताता हूँ, इधर करता है। आपको आना है तो साथ में आओ। आपका कॉन्ट्रैक्टर का नाम है, आपको पता है? आपको कॉन्ट्रैक्टर का नाम पता है? ना थोड़ा भूखे प्यासे रेलवे बिना टिकट जा रहे हैं, वो बोल रहे पुलिस स्टेशन SRP से बात करके वहाँ से ट्रेन पकड़ के गाँव जा बोल रहे, इसलिए उसको बात करके रेलवे स्टेशन से जा रहे हैं अभी गाँव को। थोड़ा ये बच्चे लोग भूखे प्यासे बोल के थोड़ा आपसे मदद पूछ रहा है। क्या मदद? आपको क्या मदद चाहिए? खाना है आपको? हाँ। आपको कॉन्ट्रैक्टर का नाम बताया, मेरे को बताओ आप। मैं इधर का ही रहने वाला हूँ, मेरे को नाम बताओ आप। मैं बताओ नाम बताओ। यल्लप्पा शिवाजी नगर का रहने वाला है। हाँ। हैदराबाद का हो यल्लप्पा तो इधर शिवाजी नगर में क्या कर रहा है वो? शिवाजी काम नगर करने में के लिए काम आए थे करने के लिए उधर। आए थे। वो 1 महीना का पेमेंट लेके चला गया। अच्छा, पक्का उतने इधर कंप्लेंट नहीं बोला, उधर कंप्लेंट आपको और क्या मालूम है उसके बारे में? यल्लप्पा और कुछ मालूम है? और क्या मालूम रहने वाले। तो आप कैसे काम कर रहे हैं जब बिना वो मालूम है? हमारे गांव की तरफ कर रहा था ना हम लोग पुणे काम। में बेटा अभी तुम्हारा पेट में क्या है हमको मालूम है क्या? नहीं वो ठीक है, मैं पुलिस में हूँ इसलिए बोल रहा हूँ। यल्लप्पा शिवाजी नगर वाला, उसका नाम है यल्लप्पा। हाँ ये इधर ही है, यशवंतपुर पुलिस स्टेशन ना, इधर ही बैठता मैं। अच्छा छुट्टी हम पे। अगर थोड़ा खाना नहीं तो खाते। फिर चला वो जाता ठीक है, आपको जब ये सब कोई कर रहा है तो आपको कंप्लेन करना चाहिए ना। इधर होता रहता है, ऐसा नहीं है कि पहली बार हो रहा है। सही बात है मन्नू भाई, थोड़ा तुम्हारा दिल होगा तो मदद करो बाबा, नहीं तो चले जाते इसमें क्या है। नहीं आपको खाना अगर है तो इधर मिलता है वैसे तो। ऑफिस थोड़ा में बच्चा मेरे। लोग आया, थोड़ा मदद ये इधर खड़े ना तो नहीं, मदद ठीक करो, है। मैं तो होऊंगा ये नहीं होऊंगा तो आपको इधर ही आना है तो साथ में आइए मेरे, तो फिर करता मैं। थोड़ा इधर जा रहे रेलवे स्टेशन हम। इधर ही आप साथ में हैं इनके? हाँ रेलवे स्टेशन इस तरफ है। एक आदमी को आए सब चले जाओ बोला। हाँ इधर से भी जा सकते हैं। थोड़ा बेटा थोड़ा नहीं ठीक है आपको इधर आना है तो मेरे साथ आ जाओ, स्नैक्स मिलेगा शाम को।